हर बार कटक हार्श नुकसान, सच्चाई 45 सेकंड में। ये इसलिए है कि आपको घुटने के क्रैक्स के बारे में चिंता करना बंद कर देना चाहिए। ज्यादातर पॉप्स हार्मलेस होते हैं, पर कुछ नहीं। चलो क्विक साइंस सीखें जो बताए कब डॉक्टर को दिखाना है। फर्स्ट, कैविटेशन। जॉइंट फ्लूइड में छोटे गैस बबल्स बनते हैं और पॉप करते हैं, वही क्लिक। सेकंड, टेंडन्स या लिगामेंट्स बोन के ऊपर स्लाइड होकर साउंड के साथ वापस स्नैप हो सकते हैं। थर्ड, कम कॉमन, आर्थराइटिस से रफ सरफेस क्रंचिंग और पेन क्रिएट करते हैं। गुड न्यूज, अगर ये पेनलेस है तो आमतौर पर हार्मलेस है। पेन, स्वेलिंग, लॉकिंग, सडन चेंज तो डॉक्टर को दिखाएं। क्विक रिलीफ टिप्स, क्रैकिंग को फोर्स न करें, क्वाड्स को स्ट्रेंथन करें, हेल्दी वेट बनाए रखें, एक्टिविटी से पहले वार्म अप करें। ऐसी और क्विक बॉडी साइंस के लिए फॉलो करें।